दोस्त आज हमारे पास आया है एलजी का वॉशिंग मशीन और इसमें प्रॉब्लम है कि जब हम स्पिन चालू करते हैं तो इसमें बहुत ही ज़्यादा ज़ोर से आवाज़ आती है कुछ इस तरीके से। तो यही आवाज़ को हम फाइंड करेंगे और इसको ठीक करेंगे। तो चलिए सबसे पहले मशीन का बैक कवर खोलते हैं। यहाँ पे बैक कवर पे 2 स्क्रू लगे होते हैं जनरली एलजी के वॉशिंग मशीन में। 2 स्क्रू खोलते ही हमारा बैक पैनल जो है खुलकर रेडी हो जाता है। अब हम वापस से मशीन को चालू करेंगे स्पिन मोड पे, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे हमारा ड्रेन मोटर जो है प्रॉपर वर्क नहीं कर पा रहा है, मतलब इसके खींचने की जो क्षमता है वो कम हो गई है या इसके अंदर की जो गियर होती है वो घस गई है। तो यहाँ पे हम हाथ से डुलाते हैं तो यहाँ पे हमारा स्पिन जो है चलने के लिए रेडी हो जाता है। मतलब यहाँ पे इनका जो है ड्रेन मोटर वो ख़राब है। तो ड्रेन मोटर किस तरीके से चेंज किया जाता है वो आपको इस वीडियो में सीखने को मिलेगा। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ड्रेन मोटर में जनरली 3 स्क्रू आते हैं जो कि 8 नंबर के लगे होते हैं। यहाँ पे आप पेचकस की मदद से भी खोल सकते हैं या नीचे से आप टी भी लगाकर खोल सकते हैं। हम इसमें टी नहीं लगा सकते क्योंकि यहाँ पे जाली लगाया हुआ है। और ड्रेन मोटर खोलने से पहले आपको ये सॉकेट खोल देना बेहद ज़रूरी है। तो चलिए अब यहाँ पे 2 स्क्रू हमने खोल दिया, 1 स्क्रू बचा है उसको भी खोल देते हैं। तो यहाँ पे जितना आसान इसमें दिख रहा है उतना आसान जनरली एसी का मोटर और एलजी का मोटर चेंज करना आसान नहीं होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये ओल्ड मोटर है और ये लोकल मोटर है। भाई साहब ने अभी 2 महीने पहले ही डलवाया था। तो यहाँ पे हम इसको रिप्लेस करेंगे अपने एलजी ओरिजिनल मोटर के साथ, जो कि आपको दिखा देता हूँ ओरिजिनल किस तरीके से दिखता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एलजी का होलोग्राम जो यहाँ पे दिख रहा है और यहाँ पे एलजी इसके अंदर लिखा होता है और यहाँ पे भी लीली करके आता है। अगर जो ये मोटर लीली का है तो समझिए ओरिजिनल है। तो दोस्तों चलिए हम इसको फटाफट फिट कर लेते हैं। जिस तरीके से हमने निकाला था उसी तरीके से मोटर को हमको फिट करना है। फिट करने में थोड़ी समस्या आ सकती है लेकिन फिटिंग आराम से हो जाता है। इस तरीके से देखिए मैंने बड़े आसानी से इसके अंदर डाल दिया और अब हमको स्क्रू को लगाना है। याद रखिएगा 1 स्क्रू लगा के कभी भी मोटर को चेक मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पे जो है ये बेल्ट मोटर नहीं आता है, ये डंडी मोटर आता है, जिसके कारण मोटर ख़राब होने के चांसेस 100% हो जाते हैं। तो चलिए फटाफट हम तीनों स्क्रू को टाइट कर लेते हैं। और जब तक स्क्रू टाइट कर रहे हैं जब तक आप अपने हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए स्टेप बाय स्टेप आपको हर चीज़ बताई जाती है हमारे चैनल पे। तो यहाँ पे जो है जनरली हमने सारी चीज़ को फिट कर दिया है और वायरिंग की सॉकेट जो होती है वो भी लगा दिया है। अब मशीन को अपनी जगह पे रखते हैं और वापस से हम चेक करते हैं क्या हमारे वॉशिंग मशीन में आवाज़ जो आ रही थी वो आ रही है या फिर नहीं आ रही है। तो यहाँ पे देख सकते हैं स्पिन हमारा चालू हो गया है। यहाँ पे ड्रेन मोटर हमारा कंप्लीट तरीके से घिस चुका है। मतलब यहाँ पे जो कट की आवाज़ आ रही थी वो बिल्कुल भी नहीं आ रही है। मतलब यहाँ पे ड्रेन मोटर चेंज करने से हमारा आवाज़ जो है वो बंद हो जाता है। तो यहाँ पे थोड़ी देर रुकने के बाद हमारा स्पिन भी चालू हो जाता है। तो दोस्त यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी ये हमारा वॉशिंग मशीन जो है कंप्लीट तरीके से वर्क करना स्टार्ट कर दिया। चलिए अब पैक करके इसको देखते हैं लास्ट बार। तो यहाँ पे हम इसको पैक करेंगे और चेक करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे 8 मिनट हो चुका है और अब यहाँ पे हमारा वॉशिंग मशीन जो है चलने के लिए रेडी हो चुका है, क्योंकि यहाँ पे हमने सारे चीज़ को कनेक्ट करके वापस से शुरू करके चेक कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमारा मशीन जो है कंप्लीट हो जाता है।